बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल ठीक है? मैं मोहम्मद उस्मान गनी यूट्यूब चैनल सराइकी उम्मीद सारे ठीक ठाक हो बदल तक नाल अज नवा मिलाद शुरू करें। टाइम तकरीबन सवेरे 6 दस पे अज अस वेंदे पे ट्रैक्टर का सौदा बनाने। सारे ट्रैक्टर गिनने का इरादा है। अल्हम्दुलिल्लाह दुआ कराए कि सारा ट्रैक्टर थी वजे तो मिल के मेरे नाल पहले पहले अहमद बुरा है। हाँ अहमद कितना पे अल्लाह दे हुक्म ट्रैक्टर की नाम। अच्छा ये आगू जो है मोटरसाइकिल ते मां सफदर ते लुकमान वेंदे पन वो मतलब सौदा बड़सन ट्रैक्टर दा इंशाअल्लाह। ते असां वेंदे पे हैं द्राबण शहर इवें ना द्रबड़ी द्रबड़ी हाँ द्रबड़ी का एक शहर है उतना वेंदे पे हैं। सवेरे निकले मैंने जो भाई मंजिल थोड़ी ज़्यादा है भाई माशाल्लाह। सूरज तकरीबन हूँ 15-20 मिनट पहले निकले। जो दोस्त सारे चैनल ते फेसबुक पेज ते पहली दफ़ा वीडियो देते पैन या पहली दफ़ा सारे पेज हैं तो उन्होंने गुजारिश है सारे पेज को फॉलो कर गिनो, चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो। तो बात करने हैं आज की नवी मज़ेदार चंगी जी ज़बरदस्त वीडियो। जनाब असा हूँ संदानी एक विलेज है गाँव असा अंदर इंटर थी गई सूँ इंटर थी के मतलब गुजर के बात द्राबण रोड ते सफ़र करे सो इंशाल्लाह। हाँ बस सवारियाँ देखो चढ़े छत चढ़े अंदर भी फुल है बस का आवाज़ ही में मतलब सवारियाँ चाह नहीं सकती थी। हूँ पेट्रोल पंप से आ गए तो पेट्रोल पैसों के बाद अगू अपना जो सफ़र है वो अपना चालू रखसूँ। साइड का मोटरसाइकिल 500 रुपये पाते थे मामे मान 500 रुपये पे 1000 रुपये पे पेट्रोल। अब द्राबण रोड ते पेट्रोल पंप जाम फिलिंग स्टेशन इतना खड़े तो पेट्रोल तो वैसे हूँ भी एक नाल बंदा है मां लुकमान का मतलब संगती है वो भी सौदा बनाने नाल हो सी तो इस वास्ते सौदे वास्ते खड़े हैं तो पेट्रोल देने पैन तो वाला आगू तो जिलसूँ 70 टाइम नाल मोटरसाइकिल खड़े हैं पता गो तो वैसे देखो अल्लाह खैर कर दुआ करो कि ट्रैक्टर थी वजन हर बंदा हाले ट्रैक्टर थोड़ा नहीं थी 1.5 साल थी ना पे जनाब हूँ सफ़र करने पैन द्राबण रोड ते द्राबण रोड ढूंढ लैके तो हूँ CRBC ने जरिए ना उनके जरिए डिम्बारी साइड का मतलब वेंदे पे ये मेरा ख्याल है टाक रोड देते चढ़ते रोड राह जनाब सराफा वाली पुल जी बंद थी बे कांदरी दी गड़ी पर पत्थर भी बंद है सराफा वाली पुल। बस हम टाक रोड से सफ़र करने पे हैं। लाले का लगा राह पता कि जाने लगा अल्लाह कॉल करने पाएंगे कि मेरे को पता है कौन बहुत ज़्यादा ऐसा मंजिल मारे हैं फ़िलहाल ताला समझ नहीं आनी रास्ते की बस इसी राह में कॉल पता कि दस द्रबड़ी दे मतलब इलाके इंटर थी गए तो द्रबड़ी का ऐसा कोई बंदा मिले नाज़े में मेरा ख्याल है सामने वाला हम बैठक दे द्रबड़ी ते मुदसर पैर होने याद नहीं त्रेर ये जरा है इतना चोखर की दिन टांग रही हैं घा की दाने मूलना चाह आगे चाह पीने पिला से हफ्ता खान ठीक है तो याद है मैं करना कोल पक्का हाँ लेकिन मैं दाई सिर दुखदा है जो बेटी जाते खैर दी गाल करे नारे मरेंदे ऊपर था कि घर में पहना दे ट्रैक्टर दे दें सामने ट्रैक्टर खड़े हैं 1 2 3 गो ये ट्रैक्टर है थोड़ा है हाल मेला थी मतलब सर्विस थी बात अच्छा थी तकरीबन 10 मिनट बाद स्टार्ट है थोड़ा बैटरी का मसला है ट्रैक्टर को उस्ताद चेक करना पड़ेगा अल्लाह खैर करे ट्रैक्टर को चेक कराने धुआं मरने हाँ धुआं मरना अब बुरी खबर है जो ट्रैक्टर नहीं दिया तो हूँ इतना बैठे हैं ठीक स्टाफ नहीं मेरे जाए जैम कोल्ड ड्रिंक सर का जूस पी के बात सर जरा एक पीट रहे वो पुलिस पकड़ी पई है थाने से वो छुड़वाने होते हैं अगर छूट गया तो दुआ करा के छूट बने चलो ये काम नहीं थी अब यह काम नहीं थी
आप स्ट्रॉबेरी का जूस मंगवाया पीने का पिला सकते हैं खट्टा है मेरे किमें तेरा खट्टा है मीठा मेरा तो खट्टा है नहीं गिलास ठीक है खट्टा है खीर पीट तो नहीं किया ना कल है खट्टा है दही अच्छा ना रक्षा पीटर ने छुड़वा के दिशा अलहमदुलिल्लाह